रूप से नाखुश हैं। एक दरियाई घोड़ा खतरा दिखाते हुए अपना मुंह पूरा खोलता है और गैंडा पानी में लौटने से पहले एक कदम पीछे हट जाता है। एक और दरियाई घोड़ा आता है और दोनों दरियाई घोड़े गैंडे को परेशान करना शुरू कर देते हैं। गैंडा अपने सींग से अपना बचाव करता है, जो कई बार दरियाई घोड़े के मुंह में घुस जाता है। लड़ाई 30 मिनट तक चलती है। जब गैंडा दरियाई घोड़े के जोड़े के बहुत करीब आ जाता है तो उनमें से एक गैंडे का पीछा करता है। गैंडा हिलने से इनकार कर देता है और अपने रास्ते पर चलता रहता है।